Hello friends, welcome again on my channel. Today I am going to discuss with you and show you some very, very interesting thing. We are living in an era of globalization, and with globalization, migration comes naturally. When a certain kind of migration happens, for whatever the reason, the migration along with movement of people from a specific region or area to a new region or country brings altogether a whole aspect and dimension of a life, which includes culture, architects, food, the way they dress, the way they talk, and the way they behave. And often, a conjugation of native culture and the migrant culture brings altogether new and better village. As you know that I live in England, and when I say I live in England or Great Britain, I not simply live within boundaries of my house or workplace, but I try to walk around, meet people, see culture, architecture, landscapes. I have traveled extensively and just thought, why not I show you what I see. In this video, I am gonna present you a part of city of Leicester which have enriched the local culture. Leicester in general known as Little World in UK. Almost 60% population are migrant population, and you just walk around the city center, you will find people of Indian subcontinent origin, people of Arabic origin, people of African origin, Afro-Caribbean origins, as well as European origins. Working as a doctor in such an interesting part has been a privilege. Well, so surprise what I am going to show you today. I will show you some settlements and shops which are primarily owned by Indian subcontinent people, which I discovered, and I was surprised by the way it looks and behaves. I communicated with few of them in just plain Hindi. They are happy to speak with you Hindi, Gujarati, Urdu, Bengali, Punjabi, you just name it. And same sort of foods are available, including South Indian foods. So let's have a walk and watch of this video. I hope you enjoy, and please let me know whether you had a feel of Little India or Central India or not. At the same time, these people are very much British, like me, and we respect, love, and maintain it, wear it on our collar with great dignity.
लेट्स एंजॉय नाउ. थैंक यू. तो आप देखें यहाँ पे कितनी खूबसूरत से मूर्तियाँ बनी हुई है और इनको बाद में यहाँ लगाया गया है. पहले से प्रोग्राम करके ऐसा बनाया गया था लेकिन ये मूर्तियाँ कास्ट करके बाद में लगाई गई कृष्ण भगवान की और दूसरी चीज़ों की. इसको कुछ खास नाम है, अभी देखिए मैं फ्लो में भूल गया हूँ, वो बोलते हैं. तो उस ढंग से लगाई गई ये पीओपी की मूर्तियाँ. वाह क्या बात है. तो हम मंदिर दर्शन के लिए यहाँ जाते हैं तो लाइन लगा कर जाते हैं एंड सैनिटाइजेशन वगैरह का ख्याल रखते हैं और इधर से राइट. तो जैसे ही आप एंट्रेंस करेंगे वेलग्रेव रोड पे तो ये एक श्रीदेवी की काफ़ी आकर्षक सी यहाँ पे आप देखेंगे कि आपको एक आर्ट वर्क है पुरानी दीवार पे लगा हुआ, वो आपको ग्रीट करता है. अब मैं आपको आगे दिखाता हूँ कैसे है ये. और 7 days a week है, DHL की भी है, गुजराती में भी लिखी पड़ी है, वेस्टर्न यूनियन मनी ट्रांसफर. देखिए आपको कि उधर कोई करिश्मा नाम की दुकान थी, यहाँ पे आशा नाम की दुकान है. हाँ और देखते हैं भैया. You don't mind if I walk around your shop? No, you're not. No, thank you very much. Leicester feels like little Southeast Asia. Like whether you are in Pakistan or India. You're not from Leicester then? I shifted a year before in Leicester and making Leicester my sister. Food in particular in this part of street, food in particular are very very city authentic. Food, gold and clothes. Yeah. Main items: food, gold, clothes. Clothes, amazing, beautiful. Yeah. I like that one. I will come sometimes and buy that little plate. Okay. Yeah. तो आप देख सकते हैं बड़ी ही खूबसूरत अपना मंदिर दिखाने थोड़ा नज़दीक से कि आप देख लें ये मंदिर. ये काफ़ी खूबसूरत सा मंदिर है यहाँ पे शिव जी का और लोग बड़े बड़े वंदन. तो अपना ये जो भगवा है छाती के रोने वाले कुछ लोग हाँ वो रोए, लेकिन हम यहाँ पे न हिंदू हैं न मुसलमान हैं न कुछ हैं, हम यहाँ पे बस एक भारतीय हैं और एक भारतीय के ही लिहाज से हम अपनी सारी उपलब्धियों को, चाहे हमारा कोई गुरुद्वारा खुल जाए, मस्जिद खुल जाए, मंदिर खुल जाए, सभी चीज़ों को सेलिब्रेट करते हैं बाहर में. यहाँ देखिए कि शिव जी का एक मंदिर आदि शंकराचार्य द्वार का है. वी मस्ट बिकम चेंज वी वॉन्ट to see, we must become change we want to see. Sagar Vegetarian Restaurant, Sagar Vegetarian Restaurant. फिर यहाँ इस रोड पर कोई भी मीट की शॉप नहीं थी, तो ये शॉप जस्ट एक दो महीने पहले खुली है. ठीक है, मीट की शॉप यहाँ कोई नहीं थी, सारे ज़्यादातर गुजरात. आप देखें सनी ज्वेलर्स और आपको बिल्कुल इंडिया की तरह की ज्वेलरी मिल जाएगी. ये देखें आप
इंडिया की तरह की ज्वेलरी। तो आप अगेन देख रहे हैं किचन 26, तो आप देख सकते हैं कि राज ज्वेलर्स, यहाँ देखें कॉपर की चाय, और अगेन उधर पारुल के कपड़े, टू जेड जो है श्री जी ज्वेलर्स की है। और यहाँ देखें आपको चीज़ें मिल जाएंगी कुछ विंडो वगैरह में, काफ़ी गोल्ड। क्या बात, फिर आप यहाँ देखेंगे ज्वेलरी क्वार्टर ही बना हुआ है, पत्नी की शॉप है। जो डिज़ाइन है बिल्कुल काफ़ी अच्छे अच्छे खूबसूरत डिज़ाइन है, आप देख सकते हैं, बहुत ही इनोवेटिव, बहुत इनोवेटिव, बहुत खूबसूरत, बड़े एक रोल में होते हैं। मोहन ये मेरे बार्बर भी हैं, मैं यहीं से आके बाल कटा जाता हूँ, और आज मोहन बंद है वरना मैं आपको अंदर लेके चलता। ये रो हाउसेस तो दिखाना पड़ेगा, ये देखें गाड़ियाँ BMW की शानदार कार वो है, और यहाँ देखिए पारुल की पे ड्रेस है। तो ये पारुल होलसेलर की शॉप है, और यहाँ देखिए इनकी ड्रेसेस लगी हुई, मैं बात करके देखता हूँ कहीं तो ये अंदर जाने दें। हाय या, माय नेम इज़ राज, आई एम फ्रॉम लेस्टर, आई एम जस्ट डूइंग लिटिल ट्रेवल ब्लॉगिंग, डू यू माइंड इफ आई वॉक थ्रू योर शॉप? नो, ओके, नो प्रॉब्लम। तो इनके रेस्पेक्ट करनी चाहिए, इस दुकान में मैं पहले एक बार आया था, तो जो ज़्यादातर दुकान में आप देखें कि एशिया के ही लोग रहते हैं, डिज़ाइन थोड़े डिफरेंट होते हैं, यहाँ पे काफ़ी खूबसूरत डिज़ाइन होते हैं, काफ़ी इनोवेटिव होते हैं डिज़ाइन, और बड़े ही खूबसूरती के साथ ये सारा दिखाया गया होता है। स्टाफ रिक्वायर्ड, आप जा करके देख सकते हैं। खाने पीने की अगेन हॉट पोटैटो, ये शाम को होती है, थोड़ी देर के बाद चालू। ये देखिए आर्टिफिशियल ज्वेलरी की भी काफ़ी दुकान आपको मिल जाएगी, जहाँ पे कि आप जा सकते हैं। और एक चीज़ मैंने जो डिफरेंस देखी है इन कंपेयर टू इंडिया, यहाँ पे थोड़ा ना पता नहीं ये चुन के लाते हैं क्या करते हैं, इनकी क्वालिटी थोड़ी अच्छी होती है। अभी मैं इस वामा में जाऊँगा जहाँ मैं पहले आ चुका हूँ, और पता नहीं हुई या हाउ आर यू रुकी, देयर वाज अनदर जेंटलमैन हियर, आई फॉरगॉट हिज नेम, नीलेश, ही इज नॉट हियर, ओके, ऑलराइट, यू नीड टू वेयर सम योरसेल्फ एज वेल टू शो, और यू आर स्टिल इन स्कूल कॉलेज? नो, आई डोंट लाइक ज्वेलरीज। यू डोंट लाइक ज्वेलरी? ओह नो, हाउ कैन यू से दैट। और अंकल जी कैसे हैं, ठीक हैं? ठीक है, चारों छे खूब बढ़िया। नो, गुजराती आई डोंट नो, बिकॉज आपने बोला ना बेसारो छे, हाँ वो थोड़ा थोड़ा गुजराती, 1.29 ग्राम, 1 ईयर इसकी गारंटी, 1 ईयर गारंटी। कोई मैं देखूं, आप सामने लाएंगे, थोड़ा मैं नज़दीक से देखूंगा, बहुत खूबसूरत डिजाइन है ये। तो ये कितने के पेयर है? सभी ऑल डिफरेंट प्राइसेस, लाइक दिस टाइप जो थोड़ी ट्रेडिशनल टाइप की लग रही है ये, 95, 45। आप हिंदी भी बोलती हैं? गुजराती मुझे नहीं आती, नहीं तो मैं पक्का आपसे बात करता। कोई बात नहीं, मैं कर रही हूँ ना हिंदी में, कोई बात, हिंदी में अभी पूछता हूँ ना। आप साइज पूछ लो तो बॉक्स पूरा दिखा देते हैं, उसके साइज का जी। और यहाँ राजपुरा ज्वेलर, तो राजपुरा ज्वेलर की काफ़ी खूबसूरत सा यूनिक डिजाइन का मंगलसूत्र है स्टेगर्ड में। तो इस ढंग मैं आपको एक खास चीज़ दिखा रहा हूँ, यहाँ एक पान की दुकान है, और जब मोदी और योगी जी बोलते हैं पान की दुकान खोल लो, चाय की दुकान खोल लो, तो भाई रोज़गार तो हर ढंग का रोज़गार होता है। आप यहाँ पे देखें कि एक संगम पान की दुकान है, और ये मर्सिडीज उन्हीं की लगी हुई है। तो आप विदेश में रह करके एक पान की दुकान चला करके भी आप अपनी जीविका कमा सकते हैं, और मर्सिडीज से चल सकते हैं। देखिए खूबसूरत, बढ़िया, सुंदर सा पान का दुकान, और अभी कोरोना के टाइम में कितना बढ़िया सीन उन्होंने मैनेज किया हुआ है, ये एक देखने लायक बात है। और खूबसूरत सा यहाँ इंडियन संगीत भी चल रहा होता है, काफ़ी मनमोहक, और बड़ा ही
उत्तम चाहिए कार पे आगे लगाने के लिए कोटि का दुकान। लोग भी फ्रेंडली हैं, आप प्यार से हिंदी में बात कर सकते हैं। आपके पास जैसा कि आप मुझे देख रहे हैं बात करते हुए। थैंक यू। उसे देख सकते हैं कि ये कितना खूबसूरत सा ज्वेलरी का शॉप, और यहाँ कुछ डिस्प्ले भी चल रही है ज्वेलरी की, है ना। तो हम इंडियंस इतनी मेहनत करते हैं और इतनी मेहनत करके अपनी चीज़ों को, बिजनेस को, व्यापार को इस्टेब्लिश करते हैं। ज़्यादातर एक वेलग्रेव नेबरहुड सेंटर है, इस पर काफ़ी सारी उम्र लगी हुई थी, अभी तो हटा दी गई, वो दिवाली सेलिब्रेशन की थी। तो यहाँ आपने देखा और हम ऐसे ही चलते हैं थोड़ी आगे की ओर। आपको कुछ चाहिए तो इधर में नहीं, चीज़ें मिल जाएगी। मेरा फेवरेट, जब मैं अकेला होता हूँ तो ये प्लास्टिक वाली सारी कप प्लेट मेरी चलती है। बर्तन तो ज़्यादा दिख नहीं रहे इधर। हाँ, ये दिख गई बर्तन। आपको जो भी चाहिए खाना बनाने के लिए, बिल्कुल ट्रूली एशियन स्टाइल में चीज़ें आपको यहाँ मिल जाएंगी। भगोने और रू हाउसेस की बात मैं कर रहा था। पार्किंग की काफ़ी रिस्ट्रिक्शन होती है, तो जब आप अपनी गाड़ियों को लगाएं पार्किंग टिकट प्रॉपर डिस्प्ले करें, नहीं तो आपको फाइन लग जाएगी। यहाँ पे आप देखें विपिन ज्वेलर्स है ना, तो इस ढंग से काफ़ी लोग मिले। दक्षिण बंद है, आज ट्यूसडे है, दक्षिण ट्यूसडे को बंद होता है। मैं खाने आया था, ओह नो, दक्षिण बंद है। ये स्ट्रीट वाला शाम को खुलता है, यूजुअली लग गई थी, तो रिफर्बिशमेंट का काम चल रहा है। और आपको सब्जी वगैरह जो भी चाहिए, भुट्टा खाएंगे तो इंग्लैंड में मिलेगी आपको भुट्टा, ठीक है। आपको नारियल चाहिए, धनिया का पत्ता चाहिए वो भी मिल जाएगा, प्याज बोरी में भी मिल जाएगी, उजली प्याज, मेथी। तो यहाँ काफ़ी सामान मिल जाते हैं इंडियन ओरिजिन के, पालक पुदीना मिल गया आपको, और इसी ढंग से यहाँ पे रखा हुआ गोभी, मेथी, शकरकंद आदि मिल जाते हैं। तो दुकान काफ़ी अच्छी है, काफ़ी सामान मिल जाती है, और मैं यहाँ से काफ़ी सामान वगैरह ले जाता हूँ। एक झलक आपको मैं दिखा दूँ एक एशियन सुपर स्टोर की, बस आपके पास पैसे होने चाहिए, बाकी सारे चीज़ मिल जाते हैं। अगेन आप यहाँ देखें कि एक सुपर स्टोर करके पूरी एक फैमिली यहाँ पे अपना काम चला रही है, रह रही है। तो मैं इंडियन से ये भी अपील करूँगा कि आप देश के बाहर जाएं, देश के बाहर भी रोज़गार हैं, वहाँ भी क्रिएट करें और अपनी चीज़ों को बेचें, सुखी से रहें, बाल बच्चों को पढ़ाएं, और देश के पास भी कुछ पैसा आएगा, विदेश में भी कुछ जॉब मिलेगी। तो कितना बढ़िया से देखिए कि इन्होंने स्टोर बनाया हुआ है, और कई बार मैंने इनके स्टोर से सामान ली है लेस्टर में, और मुझे तो लेस्टर खाने पीने के लिहाज से काफ़ी पसंद है, लोग भी काफ़ी फ्रेंडली हैं। देख सकते हैं आपको सारी चीज मिल जाएगी जो भी चाहिए। सारे मुझे सत्तू भी मिल जाएगी, मिर्ची वर्ची सब सुपारी मिल जाएगी।
क्या बात है। ये मटर टोफू वगैरह दाल तड़का शाही मीठी मटर दस ही छे एक वक्त भाई मैं जोड़ी दोनों नोट का माता जी बहुत स्वीट माता जी काफ़ी स्वीट थी अच्छी थी और दुकान वाले भाई साहब इन्हें सर्व कर रहे थे और हमें भी ये अच्छा लग रहा था बहुत स्वीट ले रही देखें कि लोग पोलाइट होते हैं यहाँ पे एक दूसरे की हेल्प करते हैं और एक काफ़ी अच्छी सी खूबसूरत गुजराती इंडियन साउथ एशियन कम्युनिटी है यहाँ पे। फिर मैंने भी अपनी सामान ली यहाँ से और ऐसे मैंने एक बार पूछा कि आप मेरा सामान रखेंगे तो ही वॉज हैप्पी। तो आप देख सकते हैं यहाँ काफ़ी लोग फ्रेंडली हैं और मैंने जानबूझ करके भी ऐसे थोड़ी बात की थोड़ा सा एक आता है ना फील। तो रिकॉर्डिंग हो ही रही है यहाँ पे और यहाँ मिर्च मसाला में चाट काफ़ी अच्छी मिलती है मैंने पहले खाया और पोपट से भी काफ़ी सामान ली है पहले तो आपको एक टूर इधर का भी मैं दिखाता हूँ। तो इसी सेंटर में आग लग गई थी आप अभी देख रहे हैं कि रिफर्बिशमेंट हो ही रही है और लोग फिर से दुकान वगैरह खोल रहे हैं। तो यहाँ पे आप देखें कि प्यार से आपको तरबूज मिल जाएगी 199 की ही कागजी नींबू आपको खूबसूरत क्वालिटी के बैंगन भले ही पैसे आपको बड़े लग जाएं 1.69 pounds 200 rupees का बैंगन एक लेकिन मिल जाएगी चीज़ें आपको। वाह मैंगो ब्राज़ीलियन मैंगो हाँ भेजा बहुत अच्छा है स्मेल नाइस द जी हाँ बेटा हेलो थैंक यू थैंक्स अ लॉट ओ देखो देखो पापा क्या जो से बातें होती है हमते और वेरी क्यूरियस कि इंग्लैंड में क्या मिलता है अभी तो वही हैं सारे अभी वीज़ा रेस्ट्रिक्शन की वजह से आ भी नहीं पा रहे हैं वीज़ा भी प्रोसेस नहीं हो पा रही है गुनगुन सगुन कहाँ गए बेटा वो हैप्पी हो जाते हैं चीज़ों को देख ओ पापा के पास भी टमाटर मिलती है लेडी फिंगर मिलते हैं करेले मिलते हैं तो बड़े खुश हो जाते हैं बच्चे और बड़े प्यार से पूछेंगे अच्छा मुझे आंवला दिखा तो करेला दिखा खास करके छोटी वाली
बेटी करेला भिंडी यहाँ सारा चीज़ तो ऐसे है। वाइफ भी थोड़ी रिएश्योर हो जाती है कि चलो बाहर में है तो कोई खाने पीने की चीज़ की कोई कमी नहीं हुई। और ऐसे आप घूमते फिरते जब बात कर लेते हैं देन दे फील हैप्पी। तो ये भी एक पार्ट है लाइफ का। जब आप डिस्टेंस में रहते हैं तो फैमिली से जुड़ने का हर एक सेकेंड हर एक मौका जो आपके पास फुर्सत के पल होते हैं आप उनमें बात कर सकते हैं और एक उनकी इंगेजमेंट होती है। ऑल दो दे आर फार लेकिन थोड़े से कनेक्टेड होते हैं वो। जल्द ही वो हमें ज्वाइन करेंगे। कोरोना ने काफ़ी दुख दिया है लोगों को तो यहां आप काफी सारी। और आप यहाँ देख सकते हैं काफ़ी सारी दुकान वगैरह है एशिया की। और आज का थीम यही है कि मैं यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा दुकान वगैरह आपको दिखा सकूँ। सुंदर कपड़े मिल रहे हैं तुम यहाँ भी आके अपने लहंगे खरीद सकते हो। तुम लोग ने देखा था बैंक ऑफ इंडिया थी, बैंक ऑफ बड़ौदा थी, आप यहाँ देखें पंजाब नेशनल बैंक है। और सिटी सेंटर में यहाँ पे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया भी है। तो एक तरफ से आप ये माने कि एक ये लिटिल इंडिया ही बन जाता है लुक और फील दोनों से ही। यहाँ पे अरिंदर भुल्लर डिजाइनर और बाकी भी कई डिजाइनरों की कुछ शॉप्स वगैरह हैं जिनमें काफ़ी ऑथेंटिक इंडियन ड्रेसेस अच्छी क्वालिटी की मिल जाती हैं विद अ बिट ऑफ मॉडर्न यूरो लुक। कई दूसरे सिटी से भी लोग लेस्टर आते हैं खास करके खाने पीने की चीज़ों को लेने के लिए, कपड़े लेने के लिए, ज्वेलरी लेने के लिए। जैसा कि इस हमारी वीडियो के स्टार्ट में लोकल शॉप ओनर ने बताया था, थ्री थिंग्स लेस्टर इज फेमस फॉर, इंडियन फूड, इंडियन क्लोथ्स एंड इंडियन स्टाइल ज्वेलरी, वेरी ऑथेंटिक ज्वेलरी। इवन इस दुकान में हमने जैसे इंडिया के स्टाइल की गद्दी बनी हुई होती है तो वैसे सामान को दिखाने के लिए। और वहाँ पे एक जो बोलते हैं ना गद्दी बनी हुई वो काफ़ी अच्छी थी, वेरी ऑथेंटिक। I saw your prices, it's not expensive either. Wow, yeah, wow. और अपने गणेश जी और आ रही होगी जंगल में तो ये शेरवानी वगैरह आपको मिल रही है यहाँ पे। काफ़ी बड़ी दुकान लग रही है यहाँ लाडली की। वाह, वेरी ऑथेंटिक, माय गॉडनेस। Oops, somebody's bottle is there. Very authentic soap. अब दुकान से निकलते ही आप देखेंगे कि बैंक ऑफ इंडिया की एक ब्रांच है यहाँ पर, ओवरसीज ब्रांच, और उसके ऊपर में पहनावा नाम की शॉप है। तो ओवरऑल आप देख रहे हैं काफ़ी इंडियन फील है यहाँ पे। जितने भी दुकान हैं उसमें इंडियन
स्टाइल में कपड़े लगे हैं, सामान लगे हैं, मिठाइयों की दुकान है, खाने पीने की दुकान है और नाम भी इन्होंने इंडियन ही रखा है। चाहे आप किसी पूजा पाठ या मूर्ति की सामग्री ले लें, यहाँ पे देखें आप कितने करीने से ये दुकान लगी हुई है और यहाँ भगवान की मूर्तियाँ लग जाएंगी, भजन बजते हुए मिल जाएंगे, काफ़ी खूबसूरत अच्छा सा फील यहाँ का। जस्ट लुकिंग अराउंड कृष्णा, एक और यहाँ पे शॉप है कृष्णा शॉप, ये मेरा फेवरेट है, जहाँ से मैं काफ़ी चीज़ें मैं ले गया हूँ, मंदिर यहाँ से मैं ले गया था। और देखिए यहाँ कैसे भगवान है। अब आप बताएं कि मैं इंग्लैंड में हूँ या इंडिया में, ये देखें सर। ये मैं ले गया था, टूट गया मेरा और प्राइस महंगे हो गए, 7.99 हो गए, तब सस्ते थे। अब यहाँ जो रेस्टोरेंट वगैरह हैं या हमारे जैसे लोग हैं तो ले जाते हैं और गहना भजन भी मिल जाएंगे। तो हमने यहाँ पे आप देखें जो भी आरती वगैरह मिल जाएगी। गुजराती में तो आप चाहे सत्यनारायण स्वामी की वाह, फिर यहाँ मेन स्ट्रीट पे कई सारी वेजिटेबल के शॉप्स मिल जाते हैं, फ्लावर शॉप्स मिल जाते हैं और काफ़ी खूबसूरत मानसी की दुकान यहाँ पे, वो भी पहनावे की दुकान है। अम्बिकस से जनरली हमारा खाने पीने का सामान जाता है जो रेडीमेड होता है और काफ़ी अच्छे स्वीट्स यहाँ मिल जाते हैं, फ्लावर में काफ़ी अच्छे कलर आते हैं। तो आप देखें लोगों ने कैसे अपने रोजगार पैदा किए हैं और ब्रिटेन जैसे शहर में भी रह करके। टेस्टी बाइट बंद है, रॉयल गीता आप देख रहे हैं, सोनी केमिस्ट और अम्बाला। तो बिल्कुल ही ये जगह आपको एक इंडिया की फील देती है। तो वहाँ थोड़ा सा एक बल्कि मैंने एक यहाँ पे ट्रेडिशनल डांस और मुजरा शॉप भी देखा दूसरी तरफ, जिसका नाम धड़कन था। गुजराती वगैरह भी होते हैं, आप देखिए कितना बढ़िया आर्ट है। वन फोर भाईजान रेस्टोरेंट, हिंदू मुगल
चेन्नई डोसा। तो अब ये रहा चेन्नई डोसा, मेरा वन ऑफ द फेवरेट। अभी हम चेन्नई डोसा में कुछ खाएंगे, इनकी मील दिखाएंगे, साथ साथ कुछ और भी लोगों की मील मैं आपको यहाँ दिखाता हूँ। Hi, just table for one, where I can sit down, just for myself. Is the business getting better now? Or thank you. फिर चेन्नई डोसा में हमने लजीज खाने का आनंद लिया। वीडियो काफ़ी बड़ा हो रहा है इसलिए मैं डाल नहीं पा रहा हूँ सारी चीज़ें। चेन्नई डोसा से निकलने के बाद और भी कुछ रेस्टोरेंट थे वहाँ पे, जैसे किचन 24, तो उसमें हमने अच्छा खासा बड़ा पाव खाया था, काफ़ी लजीज था, खास करके चाय, मेरा तो दिल ही जीत लिया। एक अफगानी रेस्टोरेंट थी वहाँ भी हमने कुछ सामान लिया अपने मित्रों के साथ, हालांकि मैं वेजिटेरियन हूँ तो मैंने वेजिटेरियन खाई, बाकी लोगों ने दूसरे खाने का आनंद लिया। अब आप आगे देखें, जहाँ भी बन पड़े आप दूसरों की मदद जरूर करें जितना भी हो सके। आप यहाँ देखें भोजाराम की स्वीट्स की दुकान है, शायद ट्यूसडे को ऑफ रहता होगा, मुझे जानना चाहिए था तो मैं किसी और दिन आता। दमन इंदियो NRI सर्विस, अच्छा फ्लाइट्स टिकट ये सारे हैं। यहाँ पे एक कैफे दिल्ली है जिसमें ज़्यादातर कॉफ़ी और चाय वगैरह की चीज़ मिलती है। यहाँ से अब मैं यहाँ देखें आपको सारी सब्जियाँ मिल रही है, बंदा गोभी, पत्ता गोभी, सारी चीज़ें, भुट्टा, खीरा। ओ वाह, ये वाला मैंगो तो काफ़ी बड़ा है, हाँ 3 pounds का किलो, बड़ा ही शानदार है। कई बार आप जो लोगों को गिफ्ट देते हैं वो सही ढंग से काम नहीं आते, जैसे अभी हमने दिया था। अब ये भाई साहब यहाँ आकर के सुट्टा लगा रहे हैं, स्मैक ले रहे हैं, तो मेरे पैसे थोड़े बर्बाद हो गए। खैर चलो, इनको कुछ खुशी मिल गई। अब आगे यहाँ देखें कुछ कुरियर सर्विसेज हैं यहाँ पे। आई हैव अ टीवी, विल यू बी एबल टू सेंड टीवी इन न्यू दिल्ली? नो, ओके, तो ऐसे ही मिलेगा। यहाँ मॉर्गेज एडवाइस वगैरह का है। अच्छा, कैन आई आस्क यू अ क्विक क्वेश्चन? श्योर यार, यू कैन आस्क। विल यू बी एबल टू सेंड अ टेलीविजन टू न्यू दिल्ली? या वी डू इट। ओके, और ऐसे आपको खाने पीने की दुकानें मिल जाती है। बिरयानी वाला है, बिरयानी खा, अच्छा तभी इसका वो नाम ले रहा था बिरयानी वाले का, कि बिरयानी वाले का काफ़ी अच्छा है। मीट की दुकानें यहाँ दिखी, यहाँ देखिए पार्टी टाइम। तो अब मैं इस हिसाब से फोटोग्राफी करते धीरे धीरे वापस जाऊँगा। तो ट्यूज़डे को काफ़ी दुकानें मिल्टन रोड पे बंद रहती हैं, इसका आप ख्याल रखेंगे। अम्बाला स्वीट शॉप चलते हैं, ये काफ़ी नामी है यहाँ की, और इनकी क्वालिटी अच्छी होती है। आया You don't have the dry sweets. सारी दुकानें श्याम फ्रूट एंड वेजिटेबल। आई
यहाँ देखिए काव्या की ज्वेलरी स्टिचिंग एंड टेलरिंग भी है, तो आप अपनी स्टिचिंग और टेलरिंग करा सकते हैं। फिर फार्मेसी है, यहाँ देखिए सनातन धाम, तो यहाँ इंडिया की वीजा वगैरह जिनको चाहिए होगी, जिनके थोड़ी हल्की सी बारिश हो रही है, आप जो भी चाहिए। तो हर लोगों ने अपनी अपनी का केंद्र है लिखा हुआ, तो हम दूसरी तरफ चलते हैं और एक तस्वीर लेंगे। यहाँ पे आपका पान वगैरह का दुकान है, तो आप पान खा सकते हैं बैठ करके, ठीक है। ये रहा आपका चाय वाला, इसकी एक तस्वीर। अब ये कवर टाइप पे इनको लगाना पड़ा है, यहाँ पे कुछ पानी आ गई है, पानी की वजह से कुछ इम्परफेक्शंस भी आएंगे। ये क्या है, स्पेशल ऑफर पार्सल पाकिस्तान बाई सी 1.5 बाई एयर 5 किलो ले जाता है, नहीं पूछता। Hi, will you be able to send a television to India? We will be sending, I don't mind it, but the problem is that they will be charged the custom duty. Uh-huh. You have to pay the duty as well, it's 90-95% in the value of the goods. No. Okay, main haan kisi aur bhi sari kapde ki dukaan ki taraf se ja raha hu. लेस्टर के मिल्टन रोड पे आपको बैंक ऑफ बड़ौदा भी मिल जाएगी, फिर शिव सागर रेस्टोरेंट भी मिल जाएगा जो प्योर वेजिटेरियन रेस्टोरेंट है, और इसी ढंग से आपको साड़ी मंदिर, चाय पानी, पहनावा के नीचे ही है बैंक ऑफ इंडिया, बगल में एम्बिकस है, और उसके अपोजिट साइड में पार्टी टाइम है जहाँ पे हैप्पी बर्थडे वगैरह मनाने के लिए शादी ब्याह की चीज़ें मिल जाती है, और विवाह के तो कहने ही क्या। आइए अंदर चल के देखते हैं। मिल रहे हैं बड़े खूबसूरत से कपड़े, बड़ा ही सुंदर लहंगा, मुझे तो काफ़ी अच्छा लग रहा है ये। और Hi, you got very nice store actually, there's very top quality goods. I saw from outside, I've taken a couple of pictures, and I think your draping is best in the row. Thank you so much. Yeah. You're from? I shifted to Leicester. I was living in Blackpool for a few many years, but now I'm going to make Leicester home. Food is too good. Okay. Looking for the grooms and other things. The draping and designing, your one is best. Is it your store or you work here? No, I'm working here. Milan Pathan, he's the boss. Milan Pathan. Oh, excellent. Very, very nice. Do you mind if I see some of the male ones? Thank you. Wow. Oh, you have this summer suits as well. Oh no, this is for Jodhpuri. Party, Jodhpuris. Oh, excellent, very nice. Trust me, I would be one of your customers. Sure, just to wear sometimes in party or something. Oh my goodness, even the pagri have. Amazingly beautiful. Thank you very much. Nice. What are the prices for this? No price is written. It's around 450. It's literally like being in India or Pakistan, and prices are not too big either. It's almost the same prices. Yeah. Yeah. These lehengas are so pretty, so nice, you know. Thank you. The things are like some of the soaps. Your presentation is very good, the customer. Thank you. Enjoy your day.
तो आप देख सकते हैं कि ट्रैवल करते हुए फ़ोटोग्राफी कितनी मुश्किल होती है। आपको ट्रैफिक मिल जाएगी, गाड़ियाँ आके रुक जाएगी, तो काफ़ी टाइम टेकिंग प्रोसेस होता है आपका। ये मानसी की है, काफ़ी सुंदर सा। ये अम्बिकस जहाँ से मैं चीज़ें लेता हूँ, एक तस्वीर निकालूँगा मैं अम्बिकस की। तो यहाँ से मेरा खाने पीने का हो जाता है। आज कम चीज़ें हैं तो मैं थोड़ा पनीर पकौड़ा लूँगा। और भी है सेव, दाना, मामड़ा, भजिया सब। थैंक यू, आई विल कम अगेन ऑफ कोर्स। तो वाला है इसका आ जाएगा। तो इस ट्रैफिक के बीच में आपको अपना क्लिक टाइम चुराना होता है। सारी मंदिर है, काफ़ी एशिया वाले लोग आते हैं यहाँ पे की दुकान। अगेन काफ़ी खूबसूरत चीज़ें, और ग्रूम्स के लिए भी देखें कितने सुंदर ड्रेस बने हैं, काफ़ी ही खूबसूरत, बड़ी खूबसूरत, मतलब आपकी चीज़ों को ये यादगार बना देते हैं पहनावा। और ये आपका बैंक ऑफ बड़ौदा। देखिए लाडली की साड़ी की दुकान, कितनी प्यारी साड़ी की दुकान है ये, बहुत ही खूबसूरत दुकान लाडली की। और यहाँ ये कपड़े देखें, इनके कितने प्यारे खूबसूरत कपड़े, थोड़ी सी इसकी चमक रोशनी आ रही है, तो मुश्किल होगी। अनोखी की मैंने देखी थी, आपको दिखाया भी था, तो काफी। अब मैं आपको लेकर के चलता हूँ एक खास कैश एंड कैरी की दुकान, जो कि काफी ट्रेडिशनल है, एक फैमिली चलाती है इन्हें, तकरीबन 80 बरस से ऊपर पुरानी दुकान इनके हिसाब से ये बता रहे हैं। और ऐसी खास दुकान मैंने इवन दिल्ली में नहीं देखी है, इंडिया में नहीं देखी है। आपको जितनी भी चीज़ चाहिए, पूजा पाठ से लेकर के घर के किराने तक की चीज़ें, शादी ब्याह की चीज़ें, ऑल अंडर वन रूफ। अमेजिंगली ब्यूटीफुल शॉप। आप मेरे साथ अब इस दुकान के नज़ारे लें, और मैं अपनी काजू और कुछ हल्दीराम के दाल वगैरह मैं लूँगा, जो मुझे खाने पीने के काम आती हैं। वाह क्या बात, यहाँ पे रामधुन चल रही है, इतना बढ़िया दुकान। Yes, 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 yes
तो आप मेहनत करना चाहें तो भैया इंग्लैंड में भी काम करके इन सब चीज़ों से पाउंड कमा सकते हैं, रुपये की तो बात ही छोड़ें। वही है, गधों को अकल देंगे तो वो नहीं सीखेंगे। बताओ और इधर खाने पीने की बर्तन। Thanks for having Haldiram. Distributors for this. But sometimes I go to it one there because I buy. You've been having it for last 6 months. Is it? Yeah. How did I was missing? Because I buy this. You might have missed it. puja things and dry fruits. Your dry fruits are a bit cheaper as well in comparison to other good quality. Yeah, much cheaper. Yeah. It's amazing store, and because I'm in music and photography. Oh, right. Yamaha, very good one. Yeah, of course. Thank you. If you want someday. We will ask them, they should make a lift here and some disabled friendly. That's I noticed. Sorry about that. फिर जब हम यहाँ बाहर आते हैं तो यहाँ फिर देखें आप, काफ़ी सारी दुकानें आपको मिल जाएगी जहाँ पे काफ़ी खूबसूरत और अच्छे इंडियन कपड़े मिल जाएंगे, डेकोरेशंस के सामान मिल जाएंगे, खाने पीने की चीज़ें मिल जाएगी। उन्हीं सब दुकानों में से मेरा एक फेवरेट है चाय पानी। यहाँ भी सारा खाना और डोसा वगैरह मिल जाता है, कुछ चाइनीज़ भी मिल जाते हैं। अच्छा सीटिंग अरेंजमेंट है और अब हम धीरे धीरे अपनी ट्रेवल को रैप करेंगे। थोड़ा सा आपस में देखेंगे कि यहाँ के रो हाउसेस कैसे हैं जहाँ से मैं ड्राइव होता हुआ जाऊँगा, और फिर हम जाएंगे ब्रह्मा कुमारी जी के मंदिर और फिर जाएंगे अपने राधा स्वामी जी के मंदिर और फिर आज का कार्यक्रम वहीं ख़त्म करेंगे। आगे की वीडियो देखते हैं साथ में। ये आपको कहाँ लगा कि आप इंडिया में नहीं हैं? संगम जी इंग्लैंड में आकर के गाड़ दिए झंडे, है ना। तो ये महादेव जी का मंदिर तैयार हो रहा है इंग्लिश स्टाइल के पुराने घरों को रिनोवेट करके, है ना। इसको थोड़ा बड़ा किया जाए, इसके लिए
यहाँ की सरकार ने एक छोटा सा कार पार्क यहाँ बना दिया है, हालांकि पेड है और टिकट डिस्प्ले काफ़ी सस्ती रखी है। 3 घंटे के लिए सिर्फ 1 पाउंड की टिकट है, विच आई हैव नॉट सीन एनीवेयर इन द यूके। हाँ, तो काफ़ी नेक काम किया है। आप यहाँ पैसे दें, टिकट मशीन से निकलेगी, लेकिन टिकट पे यहाँ पे लिखा है नॉट इन यूज, ठीक है, और आप गलत करेंगे तो आपकी पेनल्टी 470 पाउंड की लग जाएगी। हालांकि जब हम आ गए अपनी गाड़ी के पास, लक्ष्मी जी हमारी, को भी देखने कैसे ये लेन में होती है, तो थोड़ी सी आपको कंजेस्टेड भी दिख रही होगी क्योंकि ये इंडिपेंडेंट विला नहीं है। हालांकि इनके पीछे में एक छोटा सा गार्डन होता है, और मेरा मन था कि एक बार मैं पैदल भी चल के दिखाऊं। इसमें काफ़ी सारी जो घर हैं, ज़्यादातर ऑलमोस्ट 100% घर एशियंस लोगों के ही हैं, और बड़ी खूबसूरती के साथ उन्होंने अपने विंडो की डेकोरेशन करके रखी हुई है। ये छोटे छोटे घर यूजुअली 3 बेडरूम के होते हैं, 2 बेडरूम ऊपर होता है, 1 बेडरूम नीचे, 1 लॉन्ज, 1 किचन, और यूजुअली ऐसे हाउस में सिर्फ 1 ही टॉयलेट बाथरूम होते हैं। अब जो दुकानों में वर्कर देख रहे थे आप, वो लो वेज वर्कर होते हैं, वो ज़्यादा बड़े हाउस अफोर्ड नहीं कर सकते। इंडिपेंडेंट ऐसे हाउस कहीं भी लेने का मतलब है कि लगभग 1,150 पाउंड आपको कम से कम पड़ेगा, बिजली का खर्चा, पानी का खर्चा, टेलीफोन लाइन का खर्चा, वो कम से कम तीनों मिला के 200 पाउंड आपके जाने ही है महीने के। काउंसिल टैक्स ऐसे घरों के लगभग 240 पाउंड पर मंथ जाते हैं, तो आप समझो कि एक बंदा जिसकी सैलरी ही है 1500 पाउंड, वो कहाँ से अफोर्ड कर पाएगा, ठीक है, अपनी वीडियो के साथ में डाल सकूं। एशियन लड़कियां भी काफ़ी फैशनेबल होती हैं यहाँ पे। और ये हम आ गए सेंटर के पास में, कहीं पे मैं गाड़ी लगा करके रोकता हूँ और फिर हम लेंगे पिक्चर और फिर चले जाएंगे। तो ब्रह्मा कुमारी जी के मंदिर के पास हमने गाड़ी लगाई, हालांकि अंदर भी पार्किंग की व्यवस्था थी, लेकिन मैं यहाँ ज़्यादा आता नहीं हूँ तो पता नहीं था। तो ये रहा आश्रम, बहुत खूबसूरत सा आश्रम है, काफ़ी लोग आते हैं यहाँ पे मन की शांति के लिए। और वहाँ मंदिर के दर्शन करने के बाद फिर हम आगे स्वामी नारायण मंदिर, लेस्टर का काफ़ी फेमस है, काफ़ी लोग यहाँ आते हैं, और एक झलक में आपको मंदिर की दिखा दूँ। हालाँकि कोविड की वजह से काफ़ी रिस्ट्रिक्शन है और बंद भी है, लेकिन फिर भी थोड़े बहुत लोग आ जाते हैं जो कोविड नियमों का पालन करते हैं, वो मंदिर खुलने के टाइम पे आ जाते हैं। होपफुली आने वाले कुछ दिनों में रिस्ट्रिक्शंस ईज होंगी और फिर मंदिर में भक्तों का तांता लगेगा। काफ़ी खूबसूरत सा मंदिर है, भारतीय स्थापत्य शैली में बनी हुई मंदिर, और आप देख सकते हैं कि हमारी आस्था, हमारी संस्कृति के प्रतीक आज दुनिया के हर छोटे बड़े शहरों में विराजमान है, और कभी कहीं पे हमने किसी भी तरह की एंटी सोशल, एंटी नेशनल एक्टिविटीज़ में भाग नहीं लिया। मुझे इस वक्त रविंद्रनाथ टैगोर जी की एक कहावत याद आती है, कि जहाँ डर ना हो, भय मुक्त वातावरण हो, प्रेममय वातावरण हो, भाईचारे का संदेश हो, आपस में मेल मिलाप हो, वही हमारा घर है, वही हमारा देश है। और आप देख सकते हैं कि हम सनातनी लोगों ने हर जगह अपनी संस्कृति के साथ साथ वहाँ के लोगों के साथ मेल मिलाप बढ़ा करके और वसुधैव कुटुम्बकम के अपने दर्शन को साकार किया है। आज इतना ही, मास्क को लगा लें।